बहुत बहुत धन्यवाद शहरी भाई वाहीगुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह मंच पर उपस्थित पंजाब के हरमन प्यारे मुख्यमंत्री भाई भगवंत मान जी पंजाब के पार्टी के प्रधान अमन अरोड़ा जी सह प्रधान शहरी कलसी जी तरन तारण चुनाव को पूरे कमांडर की तरह से संभाल रहे भाई लालजीत भुल्लर जी जिनके सर पे मिनिस्टर इंचार्ज पूरा का पूरा कैंपेन इंचार्ज की जिम्मेदारी डाली है लालजीत भुल्लर जी और उनके साथ हमारे बाकी मिनिस्टर साहिबान एमएलए साहिबान चेयरमैन साहिबान हमारी पार्टी के सभी सीनियर लीडर्स और सबसे इम्पोर्टेंट आज जो यहां पर सभा में उपस्थित मेरे भाई बहन हैं तरन तारण के 103 गांवों के और 23 वार्डो के वार्ड कमेटी गांव कमेटी के लीडर्स आप सबको नमस्कार सत हमें कोई भी उपचुनाव जो होता है ना वो बड़ा मुश्किल होता है उपचुनाव इसलिए मुश्किल होता है क्योंकि उपचुनाव में जिस भी कारण से लड़ना पड़े एक तो सारी पूरी सरकार का ध्यान उधर आता है पार्टी का ध्यान उधर आता है लेकिन जब इस तरह का उपचुनाव हो तो और मुश्किल होता है कि अपने ही बीच का अपना एक साथी हमें बीच में छोड़ के चले जाए और फिर हमें उपचुनाव में जाना पड़े तो आज कश्मीर सिंह सोल जी हमारे बीच में नहीं है ईश्वर ने उनको अपने पास बुलाया और इस वजह से हमें उपचुनाव में उतरना पड़ रहा है पर हमको पूरी उम्मीद है कि पूरी की पूरी आम आदमी पार्टी जो आज यहां बैठी है तरन तारण की पूरी टीम आम आदमी पार्टी के हिस्से में इस सीट को बरकरार रखेगी यह सीट इसलिए बरकरार रहनी जरूरी बहुत जरूरी है तरन तारण का चुनाव जीतना कई मायनों में बहुत जरूरी है और सबसे इंपॉर्टेंट इसलिए जरूरी है क्योंकि अभी हम और मुख्यमंत्री मान साहब गए थे दरबार साहब में मत्था टेकने वहां पे एक महिला मिली एजिड मान साहब के कंधे पे हाथ रख के बोली कि बाकी सारा काम ठीक कर रहे हो और सबसे बड़ा काम है नशे के विरुद्ध ये काम जो है ठीक कर रहे हो पर सारे नशे को पूरा खत्म करो ऊपर से नीचे तक मान साहब ने कहा कि चिंता ना करो बीड़ा उठा रखा है पूरे के पूरे पंजाब को नशे से मुक्त करेंगे तरन तारण की सीट जीतना इसलिए जरूरी है क्योंकि ऐसा ना हो कि पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान जी पूरे पंजाब को नशे के मुक्त बनाने का मिशन चलाते रहे और गलती से यहां ऐसा विधायक आ जाए जो यहां नशे का कारोबार चलाने लगे जो अगली पीढ़ी को नशे में धकेलने लगे तरन के बच्चों के भविष्य के लिए तरनतारण के बच्चों को नशे से बचाने के लिए तरनतारण का इलेक्शन जीतना जरूरी है बात सिर्फ भाई हिमिक संधू जी को एमएलए बनाने की नहीं है बहुत पॉपुलर है तीन बार एमएलए रह चुके हैं यहां से और कल मैं अपने लीडर्स से बात कर रहा था कई लीडर्स ने मुझे बताया कि हरमीश संधू जी का रुतबा उनका गांव गांव में इज्जत इतनी है तीन साल तीन बार एमएलए रह चुके हैं लोगों के काम भी किए हैं लोगों के बीच इनकी पॉपुलरिटी भी है लोग इनको अपना प्यार मोहब्बत भी करते हैं इनको एमएलए बनाना क्यों जरूरी है खाली इनको एमएलए बनाना जरूरी नहीं है इनको एमएलए बनाना मान साहब की झोली में आम आदमी पार्टी की सीट लेके आना इसलिए जरूरी है दोस्तों क्योंकि मान साहब ने सरकारी स्कूलों को अच्छा करने का जो बीड़ा उठाया है वो नहीं रुकना चाहिए युद्ध नशे के विरुद्ध से पूरे पंजाब को युद्ध नशे के विरुद्ध में युद्ध नशा फ्री नशा मुक्त बनाने का जो बीड़ा उठाया है वो नहीं रुकना चाहिए नौकरियां देने का ईमानदारी से गांवों के डेवलपमेंट का जो बीड़ा उठाया है वो नहीं रुकना चाहिए गांव गांव में गांव गांव में खेलने के मैदान बनाने का जो मानसा में बीड़ा उठाया है वो नहीं रुकना चाहिए इसलिए आम आदमी पार्टी के लिए मान साहब की सरकार के लिए इस चुनाव का जीतना बहुत जरूरी है और आपके बीच आए हैं आज आप तो सारे लोग वो लोग हैं ये कोई जनसभा नहीं है ये उन लोगों की सभा है जिन्होंने चुनाव लड़वाना है और जीतना है और जिन्होंने अगले पंद्रह दिन मेहनत करनी है एक एक कार्यकर्ता गांवों से आया हुआ शहरों से वार्ड से आया हुआ वार्ड कमेटी का लीडर गांव का लीडर अलग अलग विंग्स के लीडर तरन के यहां पर उपस्थित हैं और सब बड़ी मेहनत से चुनाव की तैयारी कर रहे हैं पंद्रह दिन रह गए हैं आपसे बस यही विनती है कि अब सब लोग छुट्टी लेके लग जाइए कहीं भी किसी को लगता है कि किसी गांव में कोई ऐसी बात है जिसकी वजह से गांव के लोगों में कुछ इशू है किसी वार्ड में कोई इशू है तो आप मैं आपके बीच बैठा हूं चौबीस घंटे तरन में रहूंगा अगले पंद्रह दिन आप आ जाइएगा मेरे पास में पंद्रह दिन यही दफ्तर में बैठूंगा पार्टी के आप आ जाइएगा मुझे बताइएगा यहां पे बुलर साहब बैठे हैं शहरी कलसी बैठे हैं लगातार बैठे हैं इंचार्ज के रूप में इनके कंधे पर जिम्मेदारी है मैं बैठा हूं ये बैठे हैं पार्टी के प्रधान बैठे हैं और बाकी मिनिस्टर्स बैठे हैं कई सारे एमएलए जो यहां पे हैं सारे एमएलए को जिम्मेदारी है जितने भी एमएलए साथी यहां बैठे हैं उनको एक एक ब्लॉक की जिम्मेदारी दी गई है और कई कई गांवों के ब्लॉक बना के जिम्मेदारी दी गई है उन एमएलए के पास चले जाएं मेरे पास आ जाए मैं भी यही हूं सारे एमएलएज भी यही रहेंगे अगले पंद्रह दिन लेकिन गांव के तरन के एक एक वोटर को ये समझाना है कि भाई तरन को नशे से बचाना है तरन को फालतू के लड़ाई झगड़ों से बचाना है तरन को गैंगस्टर वॉर से बचाना है तरन को बदमाशों से बचाना है तो केवल और केवल आम आदमी पार्टी को जिताना पड़ेगा झाड़ू पे बटन दबाना पड़ेगा मान साहब का जो रंगला पंजाब का सपना है उसको आगे लेके आना है तो केवल और केवल आम आदमी पार्टी के संधु साहब को जिताना पड़ेगा वही है जो मान साहब के साथ कंधे से कंधा मिला के आगे बढ़ा सकते हैं और दूसरा आपको ही समझाना है गांव गांव में जाके कि जिसकी सरकार विधायक उसका सरकार भगवंत मान की विधायक भगवंत मान की पार्टी का क्योंकि अगर गलती से दूसरी पार्टी का विधायक हुआ तो वो काम नहीं करने देगा वो तो चाहेगा जनता के काम ना हो ताकि वो सरकार को गाली देता रहे दिन भर और बाकी पार्टी के लोग कैसे हैं जो कैंडिडेट हैं वो मुझसे ज्यादा आप जानते हो आप अभी सिंधु साहब ने बताया कि उनका तरन तारण से कोई प्यार नहीं है तरन तारण के रहने वाले भी नहीं है बस उनकी पार्टियों ने उनको भेज दिया कि जाओ चुनाव लड़ो उनका मकसद तो क्या है एक का गैंग चलाना है अपना एक का नशे का कारोबार चलाना है एक के अपनी पार्टी के किसी फालतू के एजेंडे को चलाना है लड़ाने झगड़े के केवल आम आदमी पार्टी का एजेंडा है आपके बच्चों को पढ़ाना है नशे से बचाना है गांव गांव में सड़कों को ठीक करना है गांव गांव में खेल के मैदान बना के देना है इस एजेंडे को रुकने नहीं देना है इस एजेंडे को कोई भी फुल स्टॉप कॉमा नहीं लगने देना है इसलिए अपने सभी साथियों से मैं कहना चाहता हूं जो आम आदमी पार्टी के झंडा उठा के कश्मीर सिंह सोल के साथ थे उसके बाद कुछ और साथी जुड़े वो भी साथी जो संधु साहब के साथ जुड़े हुए हैं सबके सब, सब आम आदमी पार्टी के मजबूत स्तंभ की तरह से लड़िए अगला चुनाव जीत के दीजिए और मैसेज दीजिए पूरे देश को कि अरविंद केजरीवाल भगवंत मान की राजनीति पंजाब के बच्चे बच्चे को रास आ रही है पंजाब का बच्चा बच्चा, बच्चा बहुत खुश है मुझे पूरी उम्मीद है और अब चुनाव के लिए मान साहब से मैं बात कर रहा था शायद आज चुनाव चिन्ह का हमारा नंबर आ जाएगा कि हमारा तीसरे या चौथे जो भी नंबर पे होगा मोहल्ले मोहल्ले में गली गली में गांव गांव में जाके बटन दबवा दीजिए प्रैक्टिस करा दीजिए मान लो तीसरे चौथे जिस नंबर पे भी है हमारा बटन कि ये तीसरा नंबर बटन दबाना है ये लो बटन दबा के देखो गांव गांव में एक एक वोटर को रिहर्सल करा दीजिए यही आपके हिस्से का काम है मैंने कहा चुनावी सभा नहीं है आप वो लोग हो जिनको सभाएं करनी है आप वो लोग हो जिनको वोट डलवानी है जिन, आप वो लोग हो जिनको वोटर तैयार कर रहे हैं बहुत बहुत धन्यवाद आपका आप सब इस मीटिंग में आए आज आपके गांव में मिलेंगे आपसे आपके बीच में कहीं भी कोई बात हो तो मैं यही मिलूंगा तरन तारण में बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद जी हम तरन तारण सारे जेडे वॉलेंटियर साहबान मेरी मुराद ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦੀ ਧੜਕਨ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਪੰਜਾਬ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਆ ਕੇ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਜਿਹੜੇ ਪੇਸ਼ ਕਰੋ ਇਨਕਲਾਬ ਜਿੰਦਾਬੋਧ ਬਹੁਤ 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 ਧੰਨਵਾਦ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨਦੇਵ ਪਾਸ਼ਾ ਜੀ ਨਗਰੀ ਸ਼੍ਰੀ ਤਰਨਤਾਰਨ ਸਾਹਿਬ ਅੱਜ ਇਸ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੀ ਇਕੱਤਰਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ 103 ਪਿੰਡਾਂ ਤੋਂ ਪਿੰਡ ਕਮੇਟੀਆਂ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਪਿੰਡ ਕਮੇਟੀਆਂ ਦੇ ਇੰਚਾਰਜ ਸ਼ਹਿਰ ਤੇ ਕਸਬਿਆਂ ਦੇ ਵਾਰਡਾਂ ਦੇ ਇੰਚਾਰਜ ਸਾਡੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਸਾਹਿਬਾਨ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਵਿਦਾਂਤ ਸਵਾਲ ਹਲਕਿਆਂ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਐਮਐਲਏ ਸਹਿਬਾਨ ਆਮਾਨੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਸੁਭਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਅਮਨ अरोड़ा ਜੀ ਕੈਬਨਿਟ ਮੰਤਰੀ ਡਾਕਟਰ ਰਵਜੋਤ ਜੀ ਸ਼ੈਰੀ ਕਲਸੀ ਜੀ ਸਾਡੇ ਹਰਪਜਨ ਸਿੰਘ ਈਟੀਓ ਜੀ ਐਮਐਲਏ ਜੰਡੇ ਵਾਲਾ ਗੁਰੂ ਲਾਲਜੀਤ ਪੁੱਲਰ ਸਾਹਿਬ ਸੰਧੂ ਸਾਹਿਬ ਸਰਵੰਤੋਨ ਜੀ ਐਮਐਲਏ ਖੇਮਕਰਨ ਸਾਡੀ ਸਾਰੀ ਟੀਮ ਬੈਠੀ ਹੈ ਤਰੰਤਰੰਦੀ ਆਲੇ ਦੋਲੇ ਦੇ ਸਾਰੇ ਹਲਕਿਆਂ ਦੀ ਪੈੰਜੀ ਸਾਡੇ ਵੱਡੇ ਪੈੰਜੀ ਕਸ਼ਮੀਰ ਸਿੰਘ ਸੋਲ ਜੀ ਦੇ ਘਰੋਂ ਧਰਮ ਪਤਨੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉਹ ਵੀ ਅੱਜ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਦੇ ਬਲਵਲੇ ਜਜ਼ਬੇ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰਨ ਲਈ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰੀ ਮਨੀ ਸੋਧਿਆ ਜੀ ਔਰ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਜਾਂ ਫਿਰ ਪਿੰਡਾਂ ਤੋਂ ਆਮਾਨੀ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਸਮਰਥਨ ਦੇਣ ਲਈ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਫਤਿਹ ਦੀ ਸਾਂਝ ਪਾਈਏ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਪੰਜਾਬੀਓ ਪੰਜਾਬ ਇੱਕ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਖਿੱਤਾ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਇੱਕ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਸਟੇਟ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਹ ਵਰਦਾਨ ਰਿਹਾ ਹੈ ਗੁਰੂਆਂ ਦਾ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦਾ ਫਕੀਰਾਂ ਦਾ ਕਿ ਇਸ ਧਰਤੀ ਨੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਲੀਡ ਕਰਨਾ ਹੈ ਇਸ ਧਰਤੀ ਨੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਅੱਗੇ ਰਹਿਣਾ ਹੈ ਇਹ ਵਰਦਾਨ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਹੋਇਆ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਕਈ ਕਿਸਮ ਦੀਆਂ ਲਾਮਤਾਂ ਵਿੱਚ ਦੀ ਲੰਘ ਰਿਹਾ ਹੈ ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦੀ ਲਾਮਤ ਹੋਵੇ ਰਿਸ਼ਵਤਖੋਰੀ ਪ੍ਰਿਸ਼ਤਾਚਾਰੀ ਜਾਂ ਫਿਰ ਇਹਦੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵਾਲੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੁਆਰਾ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਖਿਲਾਰਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਲੰਘ ਰਹੇ ਆਪਾਂ ਠੀਕ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਆ ਔਰ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਢੇ 3 ਸਾਲ ਪੌਣੇ 4 ਸਾਲ ਹੋਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਚੀਜ਼ਾਂ ਲੀਤੇ ਆ ਗਈਆਂ ਇਹ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਆਉਣੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦੀ ਸੀ ਤੁਸੀਂ 5 ਸਾਲ ਲਈ ਡਾਕਟਰ ਕਸ਼ਮੀਰ ਸਿੰਘ ਸੋਲ ਜੀ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰਤੀਨਿਧੀ ਚੁਣ ਕੇ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਚ ਭੇਜਤਾ ਸੀ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸੁਭਾਅ ਦੇ ਮਾਲਕ ਸੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਮਾਜ ਸੇਵਾ ਵਾਸਤੇ ਸੋਚਦੇ ਸੀ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਲੋੜ ਸੀ ਰਾਜ ਦੀਪੀ ਚਾਉਣ ਦੀ ਜਾਂ ਬੈਰ ਵਿਰੋਧ ਪਾਉਣ ਦੀ ਆਲੋਚਨਾ ਝੱਲਣ ਦੀ ਸਾਰੀ ਫੈਮਿਲੀ ਡਾਕਟਰਾਂ ਦੀ ਹੈ ਬੜੇ ਵਧੀਆ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸੀ ਆਪ ਫੇਮਸ ਡਾਕਟਰ ਸੀ ਬੇਟਾ ਡਾਕਟਰ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਧਰਮ ਪਤਨੀ ਉਹ ਅਧਿਆਪਕ ਕਿੱਤੇ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਏ ਨੇ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਨ 'ਚ ਇਹ ਸੀਗਾ ਕਿ ਰਾਜਨੀਤੀ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਸਮਾਜ ਦਾ ਭਲਾ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਸੋ ਇਸ ਜੱਜਮੇਨ ਲੈ ਕੇ ਉਹ ਇੱਥੇ ਆਏ ਪਰ ਕੁਦਰਤ ਨੂੰ ਕੁਝ ਹੋਰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਸੀ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਭਾਣਾ ਮੰਨਣਾ ਪੈਂਦਾ